भी मतलब जैसे लोडिंग हो जाएगा फिर ये सॉरी अनलोडिंग हो जाएगा, फिर भी आप लोगों को इधर ही रुकना पड़ेगा अभी कि फिर से अपना कंपनी नहीं, चले फिर चले जाइएगा? जाएंगे। वो कंटेनर यार्ड में वो एम्प्टी डब्बा रहता है ना कंटेनर, उसको हाँ उतार के दूसरा लोड भर के फिर इधर ही आएंगे। अच्छा, मतलब नावा से वो हमेशा आपका जो लोडिंग होता है वो नावा हाँ, से वहाँ से? नवासी नवासी अच्छा नावा। हाँ। और ये जो माल आता है वो मतलब बाहर है? बाहर से आता है, अच्छा वो शिप से अपना आता है अच्छा सिर्फ। पोर्ट में। हाँ हाँ। तो पोर्ट से आता है यार्ड में, हम लोग यार्ड से उठा के लेकर आते अच्छा, हैं इधर। मेरे को एक दिन लेके चलिएगा हाँ चलो नाव ना, सेवा? चलो हाँ, बिल्कुल चलो। मैं जानने का बहुत शौक है मेरे को बिल्कुल इधर। बिल्कुल लेकिन बिल्कुल। मेरे को इधर का लोकेशन पता नहीं है ना, इसके लिए मैं जाता नहीं। उधर तो बिल्कुल पूरा चलो। मतलब समुद्र के किनार में हाँ होगा, हाँ हाँ। फिर ऐसा कंटेनर बहुत ज्यादा होगा। हम्म। आता है फिर तुरंत लोडिंग हो जाता है कि रुकना पड़ता है आपको?